अगर आप यूजुअली ट्रेन में ट्रैवल करते हैं और फूडी होने के साथ ही खाने में कुछ नया एक्सप्लोर करने में यकीन रखते हैं, तो जनाब आपके लिए एक खुशखबरी है। तो सुनिए, इंडियन रेलवेज ने किया है कई ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर एक बढ़िया फूड एग्रीमेंट, जिसमें आप अपनी रेल बर्थ पर बैठे बैठे ही हर जगह के कुछ खास फूड का मजा ले सकते हैं, वो भी सिर्फ 15 रुपए में। इसके लिए रेल वेबसाइट पर बुकिंग का ऑप्शन भी तैयार किया गया है। सबसे पहले ये अमेजिंग स्कीम नागपुर से स्टार्ट होगी और बाद में चलते चलते इसे कई और मेन सिटीज में लागू किया जाएगा। तो सफर करते रहिए और खाने पीने का मजा लेते रहिए। रिपोर्ट विदुषी गुप्ता, newstrack.com।